आपको एक खास चीज दिखाना भूल गई। भूल ही नहीं, मतलब रखा हुआ था सामने, मैं सोची थी अभी दिखाऊंगी। ये जो है साउंड मैंने लिया है रील्स बनाने के लिए। ये बहुत प्यारा है, मतलब इतना टाइट है और मुझसे निकल ही नहीं रहा है। नेल टूट गया यार। नेल टूट गया यार।